हैरान हो गए ना? चौंकिए मत। ये कोई मैकेनिकल कीबोर्ड नहीं है जो आमतौर पर इस तरह का साउंड प्रोड्यूस करते हैं। ये मेरे लैपटॉप के कीबोर्ड का साउंड है। कैसे? आइए बताता हूँ। सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका एक और नए और यूनिक वीडियो में। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने कंप्यूटर में, अपने लैपटॉप में नॉर्मल कीबोर्ड से टाइपिंग करते हुए या फिर नॉर्मल कीबोर्ड पर वर्क करते हुए कैसे टाइपिंग साउंड को ऐड कर सकते हैं। किस तरह से ये होगा, आइए बताता हूँ। इसके लिए हमें एक सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है मैच वाइप्स। कंप्यूटर उसको मैक वाइप्स रीड करता है, बट एक्चुअल में उसका नाम है मैच वाइप्स। MECHVIBES। तो कैसे डाउनलोड करेंगे और किस तरह से इंस्टॉल होगा, चलिए बताता हूँ। ड्यूरिंग दिस वीडियो टाइपिंग साउंड ऑन ही रहेगा। सबसे पहले एनवीडीए का स्पीच ऑन कर लेते हैं। Speech mode talk. ओके, चलिए अब चलते हैं गूगल क्रोम पर। Google Chrome 12 of 19. New tab चल, toolbar address and search bar. अब यहाँ टाइप करेंगे MECHHBIIBES selection MECHVIBES, removed. मैच वाइप्स, एंटर करेंगे MacBooks Google search clickable heading level 2 excessive एंड हेडिंग से आगे चलेंगे 8 से। navigation land clickable results for main landmark clickable search results heading level 1. सर्च रिजल्ट्स, Clickable web result with site links heading level 2. वेब रिजल्ट्स विद साइट लिंक्स, पहला ही आपके सामने लिंक आ रहा है। Clickable visited link heading level 3 MacBooks visited link MacBooks मैच वाइप्स, इस पर क्लिक करेंगे। visited link MacBooks clickable link view source on GitHub banner land ओके, ये मैच वाइप्स की ऑफिशियल वेबसाइट है। हालांकि जब डाउनलोड करेंगे तो ये अपने को यहाँ से एक्सटर्नल लिंक पे बाहर ले जाएगा, बट फिर भी ठीक है, सबसे सरल तरीका यही है। navigation landmark link download पहला ही ऑप्शन है डाउनलोड का। link sound packs साउंड पैक्स इसमें है अलग link अलग। Discord डिस्कोर्ड पे नहीं जाते link हैं, blog ब्लॉग पर भी नहीं देखते हैं, क्योंकि मैं बता दूंगा ना। link support me सपोर्ट अगर आप कर सकते हैं तो जरूर link कीजिए। merch inserted advertisement insert out one of the only free applications that will let you to change the sound of your keyboard into anything. ठीक है, ये कह रहा है एक ओनली फ्री एप्लीकेशन है ये मैच वाइप्स, जिसको आप अपने कीबोर्ड, जिससे कीबोर्ड साउंड को किसी में भी चेंज कर सकते हैं। Visited link download now. ये डाउनलोड नाउ का लिंक है। ये मेरा विजिटेड है क्योंकि मैंने डाउनलोड किया हुआ है। इस पर एंटर करेंगे। Releases Hangout 13/MacBooks GitHub link skip the content. ओके, ये गिट हब पे लाया है। तो हम लोग के लिंक से आगे चलेंगे। लिंक से चलते हुए कौन सा वर्जन हमें चाहिए मैं बताता हूँ। Homepage link global nav sign up link mainland MacBooks visited link list with 3 items you must be signed for 106 you must be signed in repository navigation choose 18 link or request tool actions link security link insights link clickable releases and tags navigation landmark releases link current page tags link v2.3 tag graphic v2.3.4 link commit graphic 0 to v2.3.4 link latest link v2.3.2 vlist with 7 items MacBooks 2.3.4 app image link ये जो सॉफ्टवेयर है ये मैक के लिए भी अवेलेबल है, लिनक्स के लिए भी अवेलेबल है और विंडोज के लिए भी। तो इसलिए हमें कौन सा राइट हमारे लिए कौन सा ठीक रहेगा बताता हूँ। MacBooks 2.3.4.dmg link ये .dmg कंप्यूटर के लिए नहीं है, होगा तब भी अपने को नहीं इंस्टॉल करना है। कुल मिला के बात ये है। MacBooks.setup.2.3.4.x link .x.exe हमें इसको इंस्टॉल करना है। MacBooks 2.3.4 AM64.deb link ये भी नहीं, सिर्फ ये एक ही। MacBooks.setup.2.3.4.x link इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, आपका जो ये सॉफ्टवेयर है ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा इमीडिएटली। जस्ट बिकॉज कि मैंने इसको डाउनलोड कर लिया है, दोबारा नहीं करूंगा वरना फिर वो मुझे पॉपअप देगा डू यू वांट टू डाउनलोड इट अगेन। वो वाला मामला नहीं रखते हैं। चलिए यहां से बाहर चलते हैं क्योंकि अभी आराम से डाउनलोड हो जाएगा। आपने यहां से कर लिया डाउनलोड। अब चलिए इसको मैं desktop list Google Chrome 12 of 19 this PC file explorer ID downloads road items view list देखिए। MacBooks.setup.2.3.4.x1 of 1944 ओके, मैच वाइप्स 2.3.4 आई थिंक, राइट? MacBooks.setup.2.3.4.x ओके,
अब आपको सिंपली क्या करना है, इस पे एंटर MacBook setup करना है। dialog. Property page. Please select whether you wish to make this software available to all users or just yourself. There is already a per user installation. C. Users HP app data local programs MacBooks will reinstall / upgrade. Only for me. HP radio button checked Alt plus M. ओके, ये पूछ रहा है कि आप इसको सेलेक्ट करो कि आपके कंप्यूटर में किस किस के लिए अवेलेबल होना चाहिए। ये ऑप्शन उनके लिए काम का है जिनके कंप्यूटर में एक से अधिक यूजर ऐड हैं। जैसे कि अगर आप वर्किंग हैं, कहीं काम करते हैं, तो आपका यूजर अकाउंट अलग है, आपके कलीग्स का यूजर अकाउंट एक ही कंप्यूटर में अलग अलग है। तो ऐसे में आपको ओनली फॉर मी पे टैब रखना है। बाकी अगर आप चाहें तो नीचे से Anyone who uses this computer. All users. Radio button checked Alt plus A. इसको भी कर सकते हैं, बट मैं फिलहाल Only for me. HP radio button checked Alt plus M. इसी पे रखता हूँ। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। जैसे जैसे मुझे कहा एक प्रोग्राम ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, तो ठीक है, उसको ओवरराइट करते हैं। मैं इंस्टॉल पे क्लिक नहीं करूंगा। लेट्स गो। Next greater button Alt space pressed. Install property page setup will install MacBooks in the following folder. To install in a different folder, click browse and select another folder. Click install to start the installation. अब ये कह रहा है कि सॉफ्टवेयर इंस्टॉल इन फॉलोइंग फोल्डर, इसको डिफॉल्ट रहने दीजिए, कोई बड़ी बात नहीं है। आप अगर चेंज करना चाहें तो Browse button Alt plus R. ब्राउज बटन पे क्लिक करके आप चेंज कर सकते हैं। बाकी मैं तो कहूंगा रहने दीजिए, ठीक है। Less back button Alt plus B. Install button Alt plus I. जैसे ही आप इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं, आपका ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा एंड विद इन फ्यू सेकंड्स इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद एक ऑप्शन आएगा रन सॉफ्टवेयर या रन मैक वाइब्स चेक बॉक्स, उसको चाहे तो आप चेक रखें, नहीं तो अनचेक करके फिनिश पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप फिनिश पे क्लिक करते हैं, आपको ये वापस डाउनलोड के फोल्डर में ले जाएगा, जहां मैं जाने वाला हूँ। एस्केप प्रेस करता हूँ। Downloads. File Explorer. Items view list. ओके, अब यहाँ से बाहर चलते हैं। Desktop list. History. जैसे ही आप फिनिश पे क्लिक करेंगे, डाउनलोड से बाहर आएंगे, आप देखेंगे कि डेस्कटॉप पे एक आइकन ऑलरेडी बन गया है। एम प्रेस करते हैं, M. MacBooks 2 of 19. मैच वाइब्स का आइकन पहले से बन गया है। अब कैसे सेटअप करना है वो बताता हूँ। सिंपली इस पे एंटर करेंगे। MacBooks. MacBooks document. Link home page. Link FAQs link. ये एक तरह का वेब एप्लीकेशन है, वेब एप्लीकेशन वेबसाइट की तरह होता है, वैसा है। टैब टैब से नेविगेट करेंगे। FAQs link. Buy me a coffee link. Table. Cherry MX Blue apps keycaps set random sounds. ओके, पहला ऑप्शन है साउंड टाइप्स हैं इसमें बहुत सारे। आप कौन सा सेलेक्ट करना चाहते हैं, ये देखिए। Cherry MX Black apps keycaps. Cherry MX Black PBT keycaps. Cherry MX Blue apps keycaps. Cherry MX Blue PBT keycaps. Cherry MX Brown apps keycaps. Cherry MX Brown PBT keycaps. Cherry MX Red apps keycaps. Cherry MX Red PBT keycaps. E.g. Crystal Purple. E.g. Oreo. NK Cream original by Ryan. Topper Purple Hybrid PBT keycaps. इतने सारे यहाँ पर ऑप्शंस अवेलेबल है। इनमें से सारे साउंड्स को आप चेक कर लीजिए, जो आपको ठीक लगता है वो रख लीजिए। मैं Cherry MX Black PBT keycaps. इसको रखूंगा और सिंपली टैब प्रेस करेंगे। More sounds link. आप मोर साउंड्स पे जब क्लिक करेंगे तो आपको साउंड पैक्स परचेज करने को कहेगा, जिसकी जरूरत मेरे ख्याल से नहीं है। बहुत सारे साउंड है यार फ्री, क्या करना है परचेज करके। जरूरत नहीं है तो नहीं करना है। आगे चलेंगे। 100 row -1 slider 100 row -1. अब ये 100 जो स्लाइडर है, ये वॉल्यूम का है। टाइपिंग साउंड के वॉल्यूम को आपको कितना रखना चाहते हैं, केवल आपके लिए रखना चाहते हैं। आप इसको कम कर सकते हैं वॉल्यूम को इस तरह से। 90 90 80 80 75 80 80 90 91. ओके, इस तरह से आप चेंज कर सकते हैं और अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। और टैप करेंगे। Clickable checkbox checked. ये एक चेक बॉक्स है, क्या है, अप डाउन एरो चेक करते हैं। Show tray icon. शो ट्रे आइकॉन, ये चेक बॉक्स Checkbox checked. आई थिंक नहीं हटेगा। Made with red are clickable checkbox checked. नहीं हटेगा, ठीक है, ये चेक ही रहेगा। इसको छोड़ देते हैं, आगे बढ़ते हैं। Kanguyans 13. Clickable checkbox checked. Kanguyans 13 link. ये जो नाम हो रहा है, ये है डेवलपर का नाम, जैसा मैंने पहले भी बताया। तो इसके बारे में अगर कोई और पढ़ना हो डेवलपर के बारे में तो आप पढ़ सकते हैं। Clickable checkbox checked. Kanguyans 13 home page link. होम पेज पे जब आप क्लिक करेंगे तो आप इसकी जिस वेबसाइट पे मैं आपको ले गया था, सबसे पहले आप वहां पहुंच जाएंगे जहां जाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। FAQs link.
FAQs, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस, अगर आप चाहें तो इस पे जाके देख सकते हैं, बट आई थिंक जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। Buy me a coffee link. बाय मी अ कॉफी, इसका मतलब है अगर आपको ये सॉफ्टवेयर अच्छा लगा है, इफ यू विश टू डोनेट, तो आप इसके लिए डोनेट कर सकते हैं, बट ध्यान रहे डोनेशन आपको डॉलर्स में देना पड़ेगा, इसके लिए पेपल अकाउंट या फिर डॉलर्स पे करने का कोई जरिया आपके पास होना चाहिए। चलिए, Table. Cherry MX Blue apps keycaps एंड FedRAMP. वापस हम लोग फर्स्ट ऑप्शन पे आ गए। यही सारे ऑप्शंस इसमें अवेलेबल है, बहुत सिंपल सा सॉफ्टवेयर है और आप इसको यूज कर सकते हैं। पर्सनली मेरे को अच्छा नहीं लगा, अच्छा इसलिए नहीं लगा कि थोड़ा सा अनोइंग है, इरिटेटिंग भी लगता है मेरे को, बट टिप्स एंड ट्रिक्स हैं तो बताना जरूरी है। इसीलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर ये सॉफ्टवेयर आपको हटाना है तो कैसे हटाएंगे। Desktop list. Op. Desktop list. MacBooks 2 of 19. C. Control panel 9 of 19. सिंपली कंट्रोल पैनल में जाएंगे, Control panel. Search box. Roots. Network. View. Use. Adjust button. Install a program link. अनइंस्टॉल अ प्रोग्राम, Folder view list. MacBooks 2.3.4. Publisher. High Guyan. Install. मैच वाइब्स, सिंपली एंटर करेंगे, होता है क्या MacBooks देखते हैं। uninstall dialog. MacBooks 2.3.4. Welcome to MacBooks uninstall setup. Will guide you through the uninstallation of MacBooks. Before starting the uninstallation, make sure MacBooks is not running. Click next to continue. Next cancel button. Next greater button. Alt plus N. ओके नेक्स्ट, हालांकि मैच वाइब्स रनिंग है, बट देखते हैं होता है कि नहीं। Space. MacBooks uninstall dialog. MacBooks is running. Click OK to close it. OK button. अब कह रहा है मैच वाइब्स इज रनिंग, क्लिक ओके टू क्लोज इट, ओके कर लेते Space. हैं। MacBooks uninstall dialog. MacBooks 2.3.4. MacBooks 2.3.4 uninstalling. Please wait while MacBooks is being uninstalled. 39%. 60. मैच वाइब्स अनइंस्टॉल हो गया है। Finish button. Focus Alt plus F. ओके फिनिश बटन आ गया, मतलब मैच वाइब्स अनइंस्टॉल हो गया। Space. Programs and features. Folder M. Microsoft Edge. Publisher. ओके, Microsoft. अब हमारे पास Java. T. नहीं है मैच वाइब्स, Desktop list. Control. तो ये था एक वीडियो, इंटरेस्टिंग सा, थोड़ा अलग सा लगा मेरे को, तो मैंने कहा लेट्स क्रिएट अ वीडियो। मैंने इस पर पहले भी एक बार वीडियो बनाया था, बट वो वीडियो डिलीट हो गया, दूसरे चैनल पे था, तो मैंने सोचा चलो लेट्स क्रिएट इट अगेन, और वो थोड़ा अधूरा भी था, ये बात है। बाकी आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आए तो आपको बताइए क्या करना है, लाइक कमेंट एंड शेयर करना ही है। एंड अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है या कोई सजेशन है, अगर आप चाहते हैं पर्टिकुलर टॉपिक पर कि हमें इस पर एक वीडियो चाहिए, तो यू कैन कमेंट अस, तो मैं तो हूँ इसीलिए कि आपके कमेंट्स को देख करके वीडियोस बना सकूं। ओके, और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, थैंक यू।